ईपीसी का लाइट ब्लिंक हो रहा था और गाड़ी मिसफायर कर रही थी। आपको फॉल्ट कोड दिखाता हूँ। 0.9 mm गैप होना चाहिए स्पार्क प्लग का, तब जा कर के सटीक ईंधन का दहन होगा। 100 ब्लेड से गैप की सेटिंग मत करना, बहुत ज़्यादा कम होता है। पुराने प्लग का गैप बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, बहुत ज़्यादा। 0.9 mm का मैंने गैप सेट कर दिया पिलर गेज से। अब इसके अंदर 100 ब्लेड से चेक करके दिखाता हूँ। देख रहे हो, अगर मैं 100 ब्लेड से सेट कर दूँ तो गैप बहुत कम हो जाएगा और स्पार्क बहुत हल्का होगा।